अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ ज़बरदस्त वीडियो आपके साथ। तो आपने क्या करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है और शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। तो इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी रिक्वेस्ट है मुकम्मल देखा करें आप मेरी वीडियोज़। वीडियोज़ मैं बहुत ज़बरदस्त और इन्फॉर्मेशन वाली बनाती हूँ आपके लिए। तो बस मेरी यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए वीडियो की जाने बढ़ते हैं। मैं आपको आज अरसाल कफ के बारे में बता रही हूँ। ये कफ एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। किस तरह का सिरप है ये, मैं जो आपको इसके बारे में बताऊँगी। तो जो लोग अभी-अभी मुझे जॉइन करे हैं, उन्होंने क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को ज़रूर पूरा और मुकम्मल देखना है। देखिए ये जो मैं सिरप के बारे में बता रही हूँ, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता कि उनको खुश्क खाँसी है या एक बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग वाली खाँसी होती है। अच्छा, ड्राई खाँसी जो होती है ना बहुत ज़्यादा, खुश्क खाँसी, उसके लिए सिरप अलहदा होते हैं, ठीक है? और एक होती है कंजेशन वाली खाँसी, जैसे आपको पता होगा बलगम आता है और इस तरह से जो है बहुत कंडीशन ख़राब होती है। अच्छा, ये जो सिरप है ना, ये है बेसिकली कोल्ड, फ्लू, इफेक्टिव फॉर ऑल टाइप ऑफ कफ। जब ये चीज़ लिखी हो ना ऑल टाइप ऑफ कफ, तो अब आप ये किसी भी तरह की खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें जो है ना प्रॉब्लम होती है, हम किस तरीके से यूज़ करें। तो मैं आज उनको बता दूं कि आपने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि जिस सिरप पे ऑल टाइप ऑफ कफ सिरप लिखा है तो आप उसको परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं इसको थोड़े से इसके बारे में बता दूं। ये 120 ml है। ठीक है, ये देखिए इंग्रेडिएंट: ग्लाइसीरिया ग्लैब्रा, एफेड्रा वल्गरिस, ठीक है, हिस्पस parvifolia, खसखस मुसाफा, एक्सट्रैक्ट में जो है मेंथा पाइपेरिटा, ये देख लीजिए सक्रोज बेस्ड प्रिजर्वेटिव फॉर ईच 10 ग्राम, weight of herbs, minerals and other ingredients taken before extraction, processing and blending in a पैलेटेबल बेस। अच्छा, ये बेसिकली जो है ना आप देखें, इसमें खसखस वगैरह का पाउडर, मुसाफ़ा एक चीज़ होती है, वो भी हर्ब्स में ही जाती है। ये हर्बल ही से बना हुआ सिरप है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर केमिकल्स नहीं हैं। देखिए मुझे भी हल्की सी खांसी है, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। ठीक है, अब ये डोसेज आप देख सकते हैं। चिल्ड्रन 5 ml 1 टीस्पून। अच्छा, लोगों को पता ही नहीं होता, लोग अपने बच्चों को जो है ना छोटी मकदार में, कभी ज़्यादा मकदार में पिला देते हैं और कहते हैं कि दवाई असर नहीं कर रही। जब दवा आप प्रॉपर तरीके से देंगे, दवा तभी असर करती है, ठीक है? तो आपने जो लिखा होता है, डॉक्टर जिस तरह से आपको प्रिस्क्राइब करता है, उसी तरीके से आपने देना होता है, ठीक है? आफ्टर एवरी 4 आवर्स। अच्छा, ये बहुत ज़्यादा हैवी दवाई तो है नहीं, तो आप हर 4 घंटे के बाद बच्ची को दे सकते हैं, जैसे आप पैनाडोल यूज़ करते हैं। एडल्ट्स में 10 ml देनी है आपने, यानी कि 2 टेबल स्पून फुल आफ्टर 4 आवर्स। ये भी 4 आवर्स के बाद ही आपने देनी है। साइड इफेक्ट इसका कुछ नहीं है, ठीक है? सिर्फ ड्रोजिनस जो नॉर्मल आपको पता है कि खांसी के सिरप से आती है, नींद आती है, तो वो उसमें तो ज़्यादा आसानी होती है ना कि उसको आप फिर पीकर आप सो जाएं। इंस्ट्रक्शन: शेक वेल बिफोर यूज़। आपको पता है बहुत अच्छे तरीके से हर दवा को ही जो है वो शेक करना होता है पहले, यूज़ से पहले। स्टोर इन अ कूल ड्राई प्लेस। अच्छे तरीके से इसको पहले ये यकीन कर लें कि इसका कैप वगैरह अच्छे तरीके से बंद है। उसके बाद टाइटली इसको कैप करके आपने कूल और ड्राई प्लेस, ये नहीं कि आप मॉइस्चर वाली प्लेस पे रख दें, फ्रिज में रख लें। तो या तो कोई इसको ऐसे टेम्परेचर पे रखें जहाँ पे ठंडक का एहसास रहे, ठीक है? बहुत ज़्यादा सनलाइट वाली प्लेस पे, या जहाँ रूम आपका ऐसी जगह पे है जहाँ सनलाइट बहुत आती है, बहुत गर्मी है, तो उस जगह से इसको नहीं रखना, ठीक है? अब ये देख लीजिए इसका। अच्छा, ये चीज़ जो दिखा रही हूँ ना मैं, अब आपको बताने वाली हूँ, ये नोट क्या करें मेडिसिन को परचेज़ करने से पहले, किसी भी मेडिसिन को, ठीक है? इसका बैच नंबर, एमएफजी डेट और एक्सपायरी डेट, ठीक है? अंडर ड्रग एक्ट 1976 एंड रैप SRO 410 2014, दिस प्रोडक्ट इज़ नॉट एलोपैथिक ड्रग, इट इज़ एन अल्टरनेटिव मेडिसिन, ठीक है? एलोपैथिक ड्रग नहीं है ये, ठीक है? मैंने आपको पहले बताया इसीलिए कि ये हर्ब्स से बना हुआ है। ये जस्ट और जस्ट 19 रुपीज़ का है, रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क, आप इसको देख सकते हैं। इन्होंने लिखा है एक्सपायरी डेट सी ऑन लेबल, ठीक है? इसके लेबल पे इस पे लिखा होगा। अब मैं आपको इसका दिखा भी दूँ।
अब ये देख लीजिए खवास में उर्दू में भी बता दूँ, अखराज बलगम फेफड़ों की कमज़ोरी, ज़ख़म, निज़ाम नफ्स की ख़राबी, सांस की तंगी, हवा की नालियों की खुश्की, खशूनत, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम के लिए यानी कि हर तरह की जो खांसी वगैरह के अमराज हो जाते हैं उसके लिए, सब चीज़ों के लिए वो है ये। अच्छा, मैंने उस वक़्त बताया था ये हर्ब्स है, अभी आपको यकीन भी आ जाएगा मैं उर्दू में पढ़ रही हूँ। मुलेठी, सोमा कल्पा, बासा, नाब, ज़ौक़ा, खशख़ास, मुसाफ़ा, सत पुदीना, रोग़न सफ़ेदा, ठीक है? इसमें एहतियात क्या करनी है, अपने तर्शबादी और सिर्फ़ चीज़ों से परहेज़ करनी है। शकील चीज़ें जो ठंडी चीज़ें होती हैं और हल्की और जो जल्दी हज़म होने वाली चीज़ें वो खानी है। फ़वाइद क्या है? आम खाँसी, बलगम खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम, दमा और फ्लू के लिए बहुत ज़्यादा मुफ़ीद है। नेज़ सीना के अमराज के लिए भी मुफ़ीद है। बहुत सारे लोगों को सीने के अमराज होते हैं, यानी कि दर्द वग़ैरह, खाँसी और बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए भी बेहतरीन दवा है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।